गाइस अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब। आई होप आप सब खैर से आप सबकी मुश्किलें खत्म करें, आप सबकी परेशानी खत्म करें, आमीन सुम आमीन। सो हो गया है एक नवा दिन शुरू। और मैं बोली कल तो मैंने व्लॉग कुछ बनाई नहीं थी, लाइक मैंने कुछ भी काम वाम नहीं करी थी क्योंकि तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, सर में भी दर्द था। तो मैं बोली चलो आज आप लोग से मिल लूँ। तो बस अभी हुई है मॉर्निंग की आफ्टरनून हो गया है और चलो मैं अभी आ गई हूँ इधर। और बच्चे लोग ये कर रहे हैं, एमन हाय बोल रही है आप लोग को, हाय से हो गई। ओके सो हम लोग ने अभी दुआ भी सुन लिए है, हिजबुल बाहर ये भी हो गई है। ओके चलो फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से बाद में, अभी जा रही हूँ किचन में। बस तो आ गई थी किचन में और काम शुरू हो गया था। ओके सो गाइस आप लोग को मुझे थैंक यू बोलना था, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग की वजह से मुझे 1K हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बस ऐसी साथ देते रहना और आगे भी, लाइक ये तो पहली सीढ़ी है क्योंकि यूट्यूब का स्टार्टिंग लाइक पहली सीढ़ी होती है, ये 1000 सब्सक्राइबर होना, उसके बाद बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं। तो आप लोग हमेशा मेरा साथ देना। अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बस अल्लाह करके मैं बहुत खुश हूँ कि मेरा 1K सब्सक्राइबर हो चुके ले और अल्लाह ने चाहा तो आगे भी इंशाल्लाह हर मंजिल में अल्लाह ताला हर सीढ़ी पर साथ देगा और आप लोग का भी साथ मुझे चाहिए। तो आप लोग मेरे को साथ भी देना और दुआओं में भी ज़रूर याद रखना। बस तो फिर तैयारी शुरू हो गई थी ब्रंच की। बच्चे लोग के लिए मैंने मैगी बनाने रख दी थी और मैं बना रही थी पनीर का पराठा। और ये बिस्किट के कराची बेकरी की जो बिस्किट्स आती है मुझे बहुत पसंद है। तो हम लोग उस दिन लाइक भरत बाज़ार गए थे तो हम लोग को मिल गई, तो फैसल ने इतना सारे डब्बे साथ में उठा लिए थे और बहुत अच्छी मिली हम लोग को, मतलब अच्छे प्राइस में मिली थी भरत बाज़ार से। तो बस ये सब तैयारियाँ चल रही थी, मैं नाश्ते में खा रही थी, लाइक ब्रंच में कर ली थी पनीर पराठा। इंडिया में हम लोग खा लेते थे, यहाँ मुझे पता नहीं कभी मिलती ही नहीं थी। फिर अल्हम्दुलिल्लाह जब इंडियन बाज़ार हम लोग जाते थे तो वहाँ मिल जाती थी, तो हम लोग जब जाते थे तो लेके आते थे। अब कराची भी भरत बाज़ार यहाँ खुल गया तो बेस्ट हो गया, तो यहाँ सब मिल जाता है तो टेंशन ही नहीं है। चलो फिर मैं आप लोग से मिलती हूँ, ज़रा पराठे बना लूँ पहले, फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से। हो गया था रेडी यहाँ सब और पराठे भी माशाल्लाह बहुत अच्छे थे, पनीर के पराठे लगे। रेडीमेड पराठे मैंने सब लाई थी उस दिन भरत बाज़ार से, पनीर पराठे ले ली थी और मैंने आलू के पराठे ले ली थी और मैंगो पराठे भी अभी निकले वहाँ मैंगो पराठे, बट अभी तक हम लोग ने टेस्ट नहीं किए। मैं टेस्ट करूँगी फिर आप लोग को बताऊँगी कैसे था, ये बहुत अच्छा था बट पनीर पराठा। बस तो यहाँ कुकिंग शुरू हो गई थी और कुकिंग में मैं बना रही थी ग्रीन मटन का सालन। तो ये कैसे बना रही थी मैं आप लोग को इंशाल्लाह एक वीडियो बनाऊंगी, इस खास लाइक जो वीकली लंच हम लोग ने की है उसकी बनाने वाली वीडियो, तो उसमें मैं आप लोग से शेयर करूँगी। बहुत ईजी रेसिपी थी तो मैं फटाफट स्पीड में इसलिए कर ली कि टाइम वेस्ट नहीं हुए ज़्यादा। बस तो ये मेरा सालन भी डन हो गया था और फटाफट खाना बन गया था। ये इजी रेसिपी और बहुत अच्छी है, मैं आप लोग को इंशाल्लाह शेयर करूँगी। और यहाँ मेरा खाना हो गया था डन अल्हम्दुलिल्लाह और बहुत अच्छा बना था और मैंने राइस इसके साथ वटाने वाले बना ली थी। बस तो फिर सब काम डन होने के बाद उस दिन मैंने ज़्यादा वीडियोस नहीं बनाई थी, बस थोड़ी सी वीडियो बना के हो गया था मेरा। और यहाँ मैं आप लोग से कुछ बात कर रही थी, एमन के सामान यहाँ वहाँ पड़े हुए थे। फिर हो गया था नेक्स्ट डे मम्मी। सो हो गया एक नवा दिन शुरू और आ गई हूँ मैं अभी किचन में और बताती हूँ आप लोग को हुरैन और एमन क्या कर रहे हैं। एमन और हुरैन, एमन सी हाय गाइस, से हाय गाइस, हाय गाइस नहीं के बोलना है, हाय गाइस नहीं बोलना, वो प्रोग्राम देखने में मशरूफ है। बस तो आज बना रही थी सिंपल सी वेजिटेबल सैंडविच जो मुझे बहुत दिन से खाने का दिल हो रहा था। ग्रीन चटनी वाली सैंडविच बहुत अच्छी लगती है। अभी बटाटा बॉईल करने रखी हूँ, सो अभी वेजिटेबल कट कर ली। आज दिल हो रहा था वेजिटेबल सैंडविच खाने का, बहुत दिन से दिल हो रहा था मेरा, बट वेजिटेबल था ही नहीं और हुरैन को भी वेजिटेबल सैंडविच बहुत पसंद है। तो मैं चलो आज बना लेते थोड़ा डिफरेंट। और कल के लेफ्ट ओवर ग्रीन सालन बनाई थी वो भी पड़ा है, चावल भी है तो नुमान लोग वो खा लेंगे। और तो बस हम लोग की सैंडविच डन हो गई थी और हम लोग का लंच भी हो गया था। ओके सो मैं आज के व्लॉग में आप लोग से शेयर करने वाली हूँ कि मैं मेरा फ्रीज को लाइक कैसे क्लीन करती हूँ और कैसे ऑर्गेनाइज करती हूँ, कोई स्पेशली नहीं बट घर की चीज़ों में। वीडियो में आप लोग को बताती हूँ आज का आज का वीडियो सिंपल सा होगा, ज़्यादा लाइक थोड़ा डिफरेंट व्लॉग से अलग ही होगा। मैं आप लोग को भी एक दो दिन टाइम से बता रही हूँ थोड़ा सा डिफरेंट, सो इसके लिए क्योंकि मैं बोली चलो व्लॉग तो हमेशा बनाते ही रहते तो कुछ डिफरेंट भी हो जाए। तो आज मैं आप लोग को बताऊँगी कि मैं लाइक मेरा फ्रिज कैसे क्लीन करती हूँ और थोड़ा सा ऑर्गेनाइज कैसा करती हूँ घर की चीज़ों में। ऐसा कोई स्पेशल चीज़ मैं नहीं लाती हूँ, लाइक मैंने कुछ सामान लाई थी आप लोग को बताई थी रमज़ान से पहले, जो लाइक फ्रीज के लिए मैंने बोली थी आप लोग को, मैंने थोड़ी सी बास्केट और ये सब लाई हूँ। तो बस वही सब चीज़ों में ऑर्गेनाइज करती हूँ और फ्रीज में क्लीन करती हूँ 2 महीने में एक टाइम। और तो बस यहाँ शुरू हो गया था फ्रिज पोंछने का काम और मेरा पहला स्टेप था ये, मैं लिक्विड बना रही थी। मैंने पानी ले ली थी, उसमें मैंने ये थोड़ा सा डिश वॉशर डाल दी थी और उसमें डाल रही थी विनेगर और इसमें मैं डालूंगी बेकिंग सोडा, इससे बहुत अच्छे से क्लीन होता है फ्रिज। और सेकंड थिंग इसमें खुशबू भी, विनेगर रहता है उसके हिसाब से थोड़ी खुशबू भी अच्छे से आती है लाइक, और इससे बहुत अच्छा क्लीन होता है माशाल्लाह। मैं 2 महीने में लाइक जो एक टाइम करती हूँ तो इसी से क्लीन करती हूँ। फिर जैसा मुझे ग्रॉसरी के लिए जाना होता है तो ऐसा थोड़ा बहुत लाइक मंथली में ऊपर से क्लीन कर देती हूँ। मैं डीपली क्लीन सिर्फ 2 महीने में एक टाइम ही करती हूँ।
आप लोग को दिख रहा होगा मेरा फ्रीज में कितना सामान है, कितना सामान भर गया था। अब इसको थोड़ा सही करना है। वैसे तो क्लीन करो फिर थोड़े दिन बाद इसी हो जाता है, तो मैं सब पहले तो ये सामान निकाल रही थी, सब सामान निकाल के बाहर रखूँगी, फिर उसके बाद उसको थोड़े से अच्छे से वो करूँगी। और फ्रीज़ का तो हर जगह इसी है, सबके फ्रीज़ का यही हाल होता होगा कि क्लीन करो फिर वापस से हो जाता है, थोड़े टाइम बाद इसी हो जाता है। तो ये सब सामान मैंने निकाल दी थी फ्रीज़ में से और पूरा खाली कर दी थी, और अभी ये सब सामान निकाल रही थी। तो अभी यहाँ फर्स्ट स्टेप मैंने स्टार्ट कर दी थी। ये जो लिक्विड मैंने बनाई थी उससे मैं पूरा ये घस रही थी, लाइक पूरा क्लीन एक टाइम करती हूँ इसके साथ। फिर उसके बाद सेकंड टाइम मैं एक क्लीन करती हूँ वाटर से, फिर मतलब 3 टाइम मैं पानी से पोंछती हूँ। और फर्स्ट मैं पहले सबसे पहले इससे करती हूँ और उसके बाद मैं आप लोग को आस्ते आस्ते बताती जाती हूँ। तो बस फिर सरफ से करने के बाद मैंने सेकंड इसको पानी से पोंछ ली थी अच्छे से, लाइक किचन जो टॉवल था मेरे पास व्हाइट कलर का उससे पोंछ ली थी। फिर थर्ड टाइम मैंने थोड़ा सा खुशबू वाला स्प्रे करी थी इसमें और उससे पोंछी थी। और फिर फोर्थ में इसको वाई लाइक किचन के जो रोल होता है उससे मैं इसको ड्राई कर रही थी अच्छे से एकदम। तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह पूरा फ्रीज क्लीन हो गया था और ड्राई भी हो गया था अच्छे से, लाइक टिश्यू रोल से अच्छे से ड्राई हो जाता है तो उससे एकदम गिल्ला नहीं रहता अंदर। बस फिर यहाँ मैं थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करने का सोच रही थी, तो मैंने खास स्पेशल चीज़ें नहीं थी, ये जो मेरे पास पहले के मैंने डब्बे और रोल आई थी उसमें मैं थोड़ा कर रही थी। तो इसमें मैं सब सैंडविच की जो मेरी चीज़ें हैं, चीज़ और मायोनीज, वो सब मैंने ये एक डब्बे में डाल के इसको साइड पे कर ली थी। और फिर सेकंड में आप लोग को बता दी क्या करी थी, इसमें से मैंने सब सैंडविच की चीज़ें रख दी थी। और ये वाली जो फ्रीज की ट्रे होती है उसमें मैंने मस्किया और ये सब मेरी जो बहुत कम यूज़ होने वाली चीज़ें हैं वो इसमें रखती हूँ मैं। फिर फ्रीज क्लीन करते हुए मुझे ये ऑलिव्स भी मिल गए थे, मैं भूल गई थी कि अंदर ऑलिव्स पड़े, तो ये मैं इसमें खाली कर ली थी। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह सब अपनी अपनी जगह पे मैंने एक एक चीज़ ऐसी रख दी थी कि मुझे सब याद रहे। जैसे सैंडविच का सामान मैंने अलग रख दी थी, वेजिटेबल्स अलग रख दी थी, तो मुझे याद रहे। तो ये बास्केट में मैंने लाइक समोसा पट्टी जो मैंने रमज़ान में लाई थी, रोल की पट्टी और नूडल्स, वो एक ये बास्केट में रख दी थी। और इसमें की जो दूसरी बास्केट है उसमें मैंने लाइट सब वेजिटेबल रख दी थी जो हल्के, लाइक भिंडी और ये सब। और नीचू की जो फ्रीज की मेन ट्रे होती है उसमें मैंने वजन वाला सब लाइक कैबेज है, टमाटर, वो सब इसमें रख दी थी कि थोड़ा हैवी हो। और कोतमीर को भी मैंने क्लीन करके इसमें रैप करके वो भी रख दी थी अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ सब फ्रीज डन हो गया था और फ्रीज़र में मैं गोश्त वोश भी रख दी थी। और मैंने जो सैंडविच का सामान है वो ब्लैक बास्केट में शिफ्ट कर दी थी और डब्बे से निकाल के मुझे ब्लैक बास्केट मिल गई थी। और यहाँ सब फ्रीज डन हो गया था अल्हम्दुलिल्लाह। और गोश्त वोश भी सब अपनी जगह पर रख दी थी। वैसे मुझे फ्रीज़र थोड़ा छोटा पड़ता है, लेकिन इंशाल्लाह अभी दूसरे घर में मूव करेंगे तो हम लोग ने सोचे कि थोड़ा सा एक फ्रीज़र ले लेंगे। और ये ब्लू वाले बॉक्स में मैंने अदरक, लहसुन वो सब रख दी थी, जो अक्खा था जो मैंने क्लीन नहीं करी थी वो सब उसमें वो डब्बे में रख देती हूँ। फिर क्लीन करती हूँ तो उसको निकाल के पीस के रख देती हूँ। और अंडा भी एक साइड पे आ गया था, सब अपनी अपनी जगह पे अल्हम्दुलिल्लाह सेट हो गया था। ओके सो गाइस, अभी हमारा व्लॉग यहाँ खत्म होता है, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले व्लॉग में। और आप लोग को अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब गाइस। अल्लाह हाफिज़।